failed 75 hard. I failed the 75 hard. 75 हार्ड एक ऐसा चैलेंज है जिसको फॉलो करके मात्र 75 दिनों में हम सब लड़के अपनी जिंदगी को थोड़ा बहुत बदल सकते हैं। 5 रूल को फॉलो करना है। अगर एक भी रूल हम तोड़ते हैं तो हमें फिर डे 1 से शुरू करना होता है। 5वें नंबर का रूल आता है भाइयों कि आपको कोई भी अश्लील चीजें नहीं देखनी और उसकी जगह आपको किताबें पढ़नी है नॉन फिक्शनल। मैं आपको कुछ रिकमेंड करता हूँ, ये स्क्रीन पे आपको दिख जाएगी। चौथे नंबर की जो रूल आता है भाइयों वो है आपको 4 लीटर पानी दिन का पीना ही पीना है। तीसरा रूल आता है आपको डेली 45 मिनट वर्कआउट करना है। दूसरा जो रूल आता है आपको चीट मील नहीं करनी, अल्कोहल, बीड़ी, सिगरेट इन सबसे दूर रहना है। और पहला आपको अपनी प्रोग्रेस के लिए अपनी डेली सेल्फीज लेनी है। जय श्री राम करके देखना।